अरे लाले, यहाँ तो सभी दिल जले। इस कलाकांड तो तुम जानते हो बहन। तो एक औरत उसकी पति घर में नहीं होता तो उसकी बॉयफ्रेंड के साथ यहाँ पर टपाटप कर देता। उसकी बॉयफ्रेंड को डाउट लग गया था बहन। जो उसकी बॉयफ्रेंड उसकी पति ने यहाँ पर आके पुलिस वाले को छापामारी कर दी। उसकी बॉयफ्रेंड का तो इतना धोलाई होगा, शादीशुदा औरत ऐसे कर रहा है तो लड़की कैसे नहीं करेंगे बहन। जो मौत मुझे क्यों नहीं आ जाती है? मैं ये दिन देखने से पहले राजू तलवार मर क्यों नहीं जाता है? एक बहन जो एक बंदर का यहाँ पर गर्लफ्रेंड है, किसलिए बहन जो पैसा है उसके पास, लेकिन हमारे पास तो कुछ नहीं है, इसलिए हमारे पास गर्लफ्रेंड नहीं है बहन जो। इसलिए बोलता हूँ पैसे कमाओ। अरे वीडियो ओनली फॉर एंटरटेनमेंट पर्पज के लिए बनाया गया, इस वीडियो का कोई ऐसी मकसद नहीं है।